أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما وہ نصیحتیں کیا ہیں اپنے دلہا کا خیال کرنا اپنے خاوند کا خیال کرنا اس کی باتوں کا خیال کرنا اس کا کہنا ماننا اس کی ہاں میں ہاں ملانا اس کی تابعدار بن جانا تم اس کی خادمہ بن جانا جب تم اس کی خادمہ بنو گی تو وہ تمہارا خادم بن جائے گا اور جب عورت نے جانا ہی کپڑے والی دکان پر ہے جس نے کپڑا کھینچ کے اس کو بینچ کے پیچھے بٹھا کر خود اس سے ڈیلنگ کرنی ہے اس نے کہنا سوٹ کتنے کا جی 500 روپے کا ہاں پہلے تو میں آپ سے 400 کا لے گئی تھی جی اب تھوڑی سی مہنگا چلو آپ بڑے عرصے بعد آئی ہیں آپ 450 کا لے جائیں یہ گھر میں آتی ہے بڑے غصے سے آپ 650 کا لائے تھے میں 450 کا لائی شاپنگ کرنی آتی ہے آپ کو یہ نہیں سوچتا کہ یہ 200 روپے کی ڈسکاؤنٹ کروانے والی اپنا ننگا چہرہ کر کے اس بے غیرت کو دکھاتی ہے اس سے لوچ میں باتیں کرتی ہے آواز نرم کر کے باتیں کرتی ہے غیرت کا جنازہ نکالتی ہے ایسی بے غیرتی میں 200 کی اگر 2000 بھی بچ جائیں غیرت مند مسلمان برداشت نہیں کیا کرتا دروازے پر آتی ہے اس کے ہاتھ کو چومتی ہے اس کے ماتھے کو چومتی ہے اس کے ہاتھ سے سامان لیتی ہے اس کو دعائیں دیتی ہے اس سے پوچھتی ہے سفر تو ٹھیک رہا کوئی پریشانی تو نہیں ہوئی اللہ آپ کو اپنی حفاظت میں رکھے اللہ آپ کو ہمیشہ خوشیاں دے اس کو لا کے گھر میں بٹھاتی ہے اس کے پاؤں سے جوتے اتارتی ہے ٹھنڈا پانی اس کے سامنے پیش کرتی ہے اس کے لیے گرم گرم روٹی کھانے کا انتظام کرتی ہے جب عورت اس طریقے سے اپنے خاوند کی خدمت میں لگ جاتی ہے پھر یہ خاوند ڈیوٹی پر بیٹھے ہوئے بھی گھڑی دیکھتا ہے کہ کب جلدی وقت ہو اور میں اپنے گھر میں جاؤں کب جلدی میرا ٹائم ختم ہو اور میں اپنے گھر میں جاؤں سکون ٹھنڈی چھاؤں کے اندر جاؤں عزت کے اندر جاؤں احترام کے اندر جاؤں اور اس دنیا کی ساری ٹینشنوں کو اپنی بیوی کے مسکراتے ہوئے چہرے کو دیکھ کر دور کر دوں یہ ہے اہل ایمان یہ ہے مومنہ عورت یہ ہے جنتی عورت معمولی سا لباس پہن کے جاؤں گی میری انسلٹ ہو جائے گی میچنگ جیولری نہیں ہوگی میری انسلٹ وہاں میں نے جا کے اچھا لباس اچھے کپڑے اچھا لباس زیب و زینت میری چودراہٹ میری ٹانگ اوپر ہو سب گئے جی ماشاءاللہ ان کے پاس
हर सूट के साथ की जूती, हर सूट के साथ की ज्वेलरी इनके पास है। खामिंद को नसीब नहीं। वो एक औरत ने कहा ना अपने खामिंद को कि जनाब आपने मेरे 10 सूट लेके दिए हुए हैं और 10 के 10 मोहल्ले वालों ने देख लिए हैं, 10 के 10 मैंने मुख्तलिफ फंक्शनों में पहन के लोगों को दिखा दिए, अब कोई और सूट ले आओ। वो कहता है बीबी मेरी तनख्वाह बहुत थोड़ी है, तू सूट मेरे से और ना मांग, मोहल्ला चेंज कर लेते हैं, कहीं और चले जाते हैं वहां दिखा लेना। ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده نصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة ये कायनात अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने पैदा की है, हर चीज का खालिक और मालिक अल्लाह अज़्ज़ा वजल है। इंसानों के सुकून के लिए अल्लाह ताला ने बीवियों को पैदा किया है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि तुम्हारी पूरी दुनिया लुत्फ अंदोजी की चीज है और इसमें सबसे बेहतरीन चीज नेक बीवी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं तुम्हारी दुनिया की इन चीजों में से मुझे खुशबू पसंद है, नेक बीवी पसंद है और मेरी आंखों की ठंडक अल्लाह ने नमाज में रखी है। ये नमाज मेरी आंखों की ठंडक है। खुशबू रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत पसंद थी। इसी तरह अल्लाह के हबीब अलैहि सलातु वस्सलाम नेक बीवी के बारे में फरमाते हैं ये दुनिया की बेहतरीन चीज है। लेकिन अजीब हालात देखने को मिलते हैं। मियां बीवी का ये ताल्लुक जो आप इसमें प्यार और मोहब्बत का ताल्लुक है, जिससे घर का सुकून वाबस्ता है, हमारे माशरे के अंदर अक्सरियत ये घर जो जहन्नम बन चुके हैं, मियां और बीवी का इफ्तराक, इनका इख्तलाफ, इनका इंतशार, यह मामूली सी बात है। बात बात पे तलाक देना, बात बात पे लड़ाई होना, झगड़े होना, हालांकि औरत के अंदर मालिक अज़्ज़ा वजल ने वो खसूसियत, वो खासियत रखी है कि ये अपने खामिन को अपनी तरफ रागिब कर सकती है, माइल कर सकती है,
लेकिन वो तरीके जो हलाल तरीके हैं, जिनसे बीवियां अपने खामिदों को अपना हमनवा बना सकती हैं, अपनी मोहब्बत के अंदर उनको कैद कर सकती हैं, वो तरीके माशरे के अंदर नजर नहीं आते। बल्कि जहां मियां बीवी में इख्तलाफ होता है, वहां आपको जादू, टोना, तावीज, धागे, पीरों के दरबारों के चक्कर, ये सारे हराम काम करती हुई औरतें आपको नजर आएंगी। इश्तिहारात छपते हैं, सख्त से सख्त खामिन आपके कदमों में, नजूमी बाबा, आमिल बाबा, बंगाली बाबा, मुल्तानी बाबा, फला बाबा, फला बाबा, एक तावीज दूंगा और टेढ़ा सा टेढ़ा खामिन भी सीधा हो जाएगा। ये हराम जादू औरतें करती हुई आम नजर आएंगी। हालांकि हलाल जादू इन औरतों के पास इतना है कि अगर ये इसको इख्तियार करें तो इनका खामिंद एक लम्हे के लिए भी किसी गैर की तरफ झांक भी नहीं सकता। वो हलाल जादू इस्तेमाल नहीं करती, शरीयत का वो इलम हासिल नहीं करती, माएं अपनी बच्चियों की तरबियत उस निगर पे नहीं करती जिस पे चलती हुई बीवी अपने खामिंद को अपना प्यार करने वाला गर्विदा बना लेती है। हालांकि अहले ईमान की माएं अपनी बेटियों को अपने घरों से रुखसत करते हुए यही नसीहतें किया करती थी। आइए एक मां की नसीहत सुनते हैं। उमामा बिनते हारिस हिकमत और अकलमंदी में अरबों की औरतों में बड़ी मशहूर, अपनी बेटी की शादी हारिस बिन अमर के साथ, यमन के सरदार के साथ करती है। और जब वो बेटी घर से रवाना होती है, हमारे यहां तो जब बेटियां रवाना होती है घर में गाने चल रहे होते हैं, मूवियां बन रही होती हैं, उनको नसीहत करने वाला कोई नहीं मिलता, उल्टी पटियां पढ़ाने वाले तो हवार होंगे, गलत बातें उन बच्चियों को समझाने वाले तो हवार होंगे, लेकिन सही नसीहत करने वाले वो आपको नजर नहीं आएंगे। ये मां अपनी बेटी से क्या कहती है कि अगर औरत सिर्फ माल और दौलत, सोना और जेवरात, कपड़े और खाना पीना इसी चीज का नाम होता तो ऐ यमन के सरदार की बेटी, तेरा बाप तुझे खाना भी अच्छा देता है, कपड़े भी अच्छे देता है, पहनाता भी अच्छा है, खिलाता भी अच्छा है। ये सिर्फ औरत के मामलात यहां तक नहीं होते, बल्कि औरतें मर्दों के लिए पैदा हुई हैं और मर्द औरतों के लिए पैदा हुए हैं। अब तुम उस घर में जा रही हो, इस घर को छोड़कर जहां तुम्हारा बचपन गुजरा, जहां तुम्हारे बहन भाइयों के साथ जिंदगी के अय्याम गुजरे, इसको छोड़कर तुम ऐसे घर में जा रही हो जो घर नया है, वहां के रहने वाले नए हैं, वहां जाकर तुमने करना क्या है? मेरी नसीहतों पर गौर करना और इन नसीहतों पर अमल करना, तुम्हारी वो अज़दवाजी जिंदगी खुशियों के खुशबुओं में बिखरी हुई नजर आएगी, तुम मजे की जिंदगी गुजारोगी अगर तुमने इन नसीहतों पर अमल किया। वो नसीहतें क्या है? अपने दुल्हा का ख्याल करना, अपने खाविंद का ख्याल करना, इसकी बातों का ख्याल करना, इसका कहना मानना, इसकी हां में हां मिलाना, इसकी ताबेदार बन जाना, तुम उसकी खादिमा बन जाना। जब तुम उसकी खादिमा बनोगी तो वो तुम्हारा खादिम बन जाएगा। ये हलाल जादू है, ये बीवी को दिए हुए वो इख्तियारात हैं। अगर बीवी अपने खाविंद की हां में हां मिलाए, उसकी ताबेदारी करे, उसके आगे जुबान दराजी ना करे, जो वो कहे उसको मान ले, जब इस तरह औरत खाविंद के लिए बिछ जाती है तो खाविंद भी अपनी इस बीवी के लिए खादिम और गुलाम बन जाता है। जो मिल जाए उस पर राजी रहना, फजूल खर्ची ना करना, शोहर के सामने नहा धोकर साफ सुथरी होकर बन सवर के उसके सामने आना, अच्छी खुशबू लगाना। खामिन जब तुम्हारे पास आए, तुम्हारे चेहरे से मुस्कुराहटें बिखरती हुई नजर आए, तुम्हारे जिस्म से खुशबूएं उठ रही हो जब खामिन तुम्हारे पास आए, तो इस हाल में तुम उसका इस्तकबाल करो, तुम्हारा लिबास अच्छा हो, तुम्हारा चेहरा अच्छा हो, तुम्हारे बाल अच्छे हो, तुम्हारे जिस्म से खुशबू उठ रही हो, जब तुम्हारी ये कैफियत होगी वो खामिन तुम्हें छोड़कर कभी गैर की तरफ नहीं देखेगा। शोहर को वक्त पे खाना देना, अच्छा खाना वक्त पे खाना, ये उसके जज्बात को ठंडा रखेगा। और अगर उसकी नींद पूरी ना हो, उसको वक्त पे खाना ना मिले, तो फिर बेटी याद रखना यहीं से इख्तलाफात का आगाज होता है, चिड़चिड़ापन इंसान के अंदर आता है और लड़ाई झगड़ा शुरू हो जाता है। शोहर की नींद के वक्त उसके आराम का ख्याल करना,
बच्चे शोर शराबा करें तो उनको कंट्रोल करना ताकि खामिन की नींद पूरी हो जाए, उसका पेट भरा हुआ हो और उसकी नींद पूरी हो तो फिर खामिन अपनी बीवी से झगड़ा नहीं किया करता। उसके राज राज बनाकर रखना, उसकी नाफरमानी ना करना। तुम अपने घर की मलका और रानी तब बनोगी जब तुम इस खामिन की लौंडी बनोगी, इसकी खादिमा बनोगी, जब तुम इसके दिल में अपनी जगह बना लोगी तो फिर तुम्हें अपने घर की ये मलका बना देगा। इन मुबारक नसीहतों पर जब बेटी ने अमल किया तो उसकी जिंदगी भी संवर गई, उसका घर भी जन्नत का टुकड़ा बन गया। एक और माँ अपने अपनी बेटी को अपने घर से रवाना करते हुए नसीहतें करती है, तुम ऐसे घर में जा रही हो जो घर तुम्हारे लिए अजनबी है, तुम वहां जाकर ऐसे रहो कि खामिन तुम्हारा साया बन जाए, तुम इसकी लौंडी और खादिमा बन जाना, तुम इसकी हर हाँ में हाँ मिलाना, हर बात को तस्लीम करना, इसके सामने जुबान दराजी ना करना, इसके सामने गुस्से का इजहार ना करना, इसकी राय से इख्तलाफ ना करना, इसकी निगाहों के सामने रहना, इनके इसके सामने अपनी जेब और जीनत का इजहार करना। जब इस तरह अपने मामलात अपने खामिन के साथ करोगी वो तुम्हारा बन जाएगा और तुम भी उसकी बन जाओगी। ये मुसलमान माएं अपनी बच्चियों को रवाना करते हुए रुखसत करते हुए ये नसीहतें करती हैं। जब ये नसीहतें हो खामिन के घर में जाकर बीवी उसकी खिदमत करती हुई नजर आए, उसके हकूक पूरे करती हुई नजर आए, फिर घरों में सुकून होता है, फिर घरों में इत्मीनान होता है, फिर ये घर जन्नत का टुकड़ा बन जाते हैं, फिर बाहर का थका हुआ हारा हुआ काम और ड्यूटी से थका हुआ चूर हुआ हुआ खामिन दौड़ते हुए अपने घर में जाता है और वो ये समझता है जब मैं अपने घर में कदम रखूंगा मेरा घर तो जन्नत का बाग बना हुआ है, वहां पर मेरे इंतजार करने वाली प्यार करने वाली बीवी है। ये तरीके हलाल जादू के तरीके हैं, ये तरीके खामिन को अपने बनाने के तरीके हैं जिससे ईमान भी बाकी रहता है, जिससे इस्लाम भी बाकी रहता है, खामिन भी इंसान का बन जाता है। और मियां बीवी के इख्तराक इख्तलाफ के वक्त पे इन तरीकों को छोड़कर जादूगरों के पास जाना, आमिलों के पास जाना, तावीज फरोशों के पास जाना, उनसे अपना ईमान बेचकर तावीज गंडे खरीद के घर में लाना, न ईमान पल्ले में रहता है न सुकून और इत्मीनान नसीब होता है। आइए वो देखें वो कौन से तरीके हैं जिस पे अमल करने के बाद एक मुसलमान बेटी एक मुसलमान बहन अपने घर को जन्नत का गहवारा बना सकती है, जन्नत का बागीचा बना सकती है। जब खामिन घर में आए तो बीवी को चाहिए कि मुस्कराते हुए उसका इस्तकबाल करे। ये मुलाजमत करके नौकरी करके थका हारा कहीं रक्शे में बैठकर कहीं टैक्सियों में धक्के खाकर कहीं बस स्टॉप पे खड़े होकर इंतजार करके कहीं लोगों से डीलिंग करते हुए इख्तलाफ राय होने पर इसको गुस्सा आया हुआ सारे दिन का थका हुआ सारे दिन की टेंशनें अपने इस छोटे से दिमाग में लेकर जब घर में आता है बीवी मुस्कुराकर हंसती हुई इसका इस्तकबाल करती है, दरवाजे पर आती है, इसके हाथ को चूमती है, इसके माथे को चूमती है, इसके हाथ से सामान लेती है, इसको दुआएं देती है, इससे पूछती है सफर तो ठीक रहा, कोई परेशानी तो नहीं हुई, अल्लाह आपको अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह आपको हमेशा खुशियां दे, उसको लाके घर में बिठाती है, उसके पांव से जूते उतारती है, ठंडा पानी उसके सामने पेश करती है, उसके लिए गर्म गर्म रोटी खाने का इंतजाम करती है। जब औरत इस तरीके से अपने खामिन की खिदमत में लग जाती है फिर ये खामिन ड्यूटी पर बैठे हुए भी घड़ी देखता है कि कब जल्दी वक्त हो और मैं अपने घर में जाऊं, कब जल्दी मेरा टाइम खत्म हो और मैं अपने घर में जाऊं, सुकून ठंडी छांव के अंदर जाऊं, इज्जत के अंदर जाऊं, एहतराम के अंदर जाऊं और इस दुनिया की सारी टेंशनों को अपनी बीवी के मुस्कुराते हुए चेहरे को देखकर दूर कर दूं। यह है अहले ईमान, यह है मोमिना औरत, यह है जन्नती औरत जो अपने खामिन से इस तरह का सलूक करती है, उसकी सारे दिन की थकावट सारे दिन की परेशानी सारे दिन की उसकी लोगों से बहस वो सारी थकावटों को भूलकर अपने घर में आकर सुख का सांस लेता है, अपने घर में दाखिल होता है, अपने बच्चों पर नजर पड़ती है, वो बेहतरीन कपड़े पहने हुए साफ सुथरे छोटे छोटे बेटे छोटी छोटी बेटियां प्यारे कपड़ों में मुंह हाथ धुले हुए खामिन के दिल में खुशी खुशी से भर जाता है, लबरेज हो जाता है। वो अपने घर को देखता है, घर साफ सुथरा है, सेटिंग बड़ी अच्छी है, बेडरूम में सोने के लिए आता है, भले
छोटा सा घर है, सादा सा घर है, सोने के लिए जमीन पे ही गद्दा है, लेकिन उसकी बेडशीट बड़ी साफ है, उसके लिए खेस बड़ा अच्छा है, कंबल बड़ा साफ सुथरा है, कमरे के अंदर सफाई है। जब इस तरह वो अपने घर को देखता है, अपने बच्चों को देखता है, अपनी बीवी को देखता है, तो यकीन जानिए वो कभी भी फजूल वक्त बाहर जाया नहीं करता, वो अपने घर में दौड़ कर आता है। खाना लाने का वक्त होता है, बीवी उसके लिए बेहतरीन खाना, भले वो सादा ही हो, लेकिन तरतीब से बर्तन धुले हुए, रुमाल रोटी का धुला हुआ बेहतरीन तरीके में लाके उसके सामने रखती है, उसके दिल को सुकून मिलता है, उसके घर में इत्मीनान का दौर दौरा होता है। और अगर इसके उल्ट हो जाए, खामिद अपने घर में दाखिल हो और घर में दाखिल होते ही बजाय बेगम उसको उसका इस्तकबाल करे, उसके का सामान ले, उससे हालात पूछे कि सफर में कोई परेशानी, बाहर कोई दुख तो नहीं हुआ, अल्लाह आपको अपनी हिफाजत, ये सारी बातें करने की बजाय घर में दाखिल होते ही वो उसे लड़ाई शुरू कर दे, कितने दिनों की लिस्ट बनाकर दी हुई है, घर में मिर्चे नहीं है, दाल नहीं है, आटा नहीं है, रोटी नहीं है, बच्चों को देखता है गंदे कपड़े, बुरा हाल बच्चों का, नाक उनके बह रहे, कपड़े काले सिया, चेहरे उनके अंधुले, घर में आता है तो हर चीज बिखरी हुई, कहीं बच्चों के खिलौने पड़े हैं, कहीं रोटी खा के वही बर्तन छोड़े हुए, उसको उठाना भी नसीब नहीं हुआ, बिस्तर पे लेटने के लिए जाता है, जो ही अपनी चादर पे हाथ लगाता है तो देखता है बच्चों ने वहां बैठकर बिस्कुट खाए हुए, केक खाए हुए, उसका सारा चूरा उसके बेड पे गिरा हुआ, न सोने को जी करता है, न बच्चों को प्यार को जी करता है, न बीवी मुस्कुरा कर देखती है, वो कहता मैं चवल ही जरा आ गया, दफ्तरी प्यार रहा तो चंगा सी, जरा सुकून मैं बाहर मिलना सी वो चंगा सी, कर दे ना सुकून भी नहीं। अबू मुस्लिम खौलानी ताबी है रहिमहुल्लाह, जरा देखिए इनके घर का इस्लामी माहौल कितना प्यारा है, ये अल्लाह के वली जिनकी दुआएं बड़ी कबूल हुआ करती थी, ये अपने घर जब आते दरवाजे पर पहुंच के अल्लाहु अकबर कहते, इनकी बीवी अपने कमरे में अल्लाहु अकबर कहती, बाहर निकलती अबू मुस्लिम सहन में पहुंचकर अल्लाहु अकबर कहते, बीवी बाहर आकर अल्लाहु अकबर कहती, इनके हाथ को चूमती, माथे को चूमती, इनके हाथ में कोई सामान होता तो वो लेती, इनके सर पे कोई चादर होती उतारती, इनको बिठाती, इनके पांव से जूते उतारती, इनको ठंडा पानी पिलाती, बड़ी इज्जत और एहतराम और तकरीम बंद सवर कर अपने खामिद का अच्छे लिबास, अच्छे कपड़े, अच्छी खुशबुओं से इस्तकबाल करती। बड़ी प्यारी जिंदगी, घर जन्नत की मिसाल बनी हुई, बड़ी बेहतरीन रूटीन। अबू मुस्लिम खौलानी रहिमहुल्लाह फरमाते हैं, एक दिन मैं घर आया, मैंने दरवाजे पर कहा अस्सलामु अलैकुम, मुझे कोई जवाब नहीं मिला। मैंने सहन में आकर कहा अस्सलामु अलैकुम, कोई जवाब नहीं मिला। मैंने कमरे के दरवाजे पर आकर कहा अस्सलामु अलैकुम, अल्लाहु अकबर, कोई जवाब नहीं मिला। अंदर आकर देखता हूं तो बीवी ने ना कपड़े बदले हैं, ना मेरे इस्तकबाल की तैयारी की है, और नाराज होकर एक कोने में बैठी है। मैंने कहा बेगम साहिबा क्या हुआ? बड़ा अच्छा हमारा घर का एक सिस्टम चल रहा था, मैं घर में आते अल्लाहु अकबर कहता, तुम अल्लाहु अकबर कहती, बाहर आती मेरे हाथ से सामान लेती, मुझे दुआएं देती, मेरा इस्तकबाल करती, मेरे सारे दिन की ड्यूटी की थकावटें, बाहर घूमने फिरने की थकावटें सारी खत्म हो जाती, आज तुम्हें क्या हुआ? कहने लगी होना क्या था, मुझे पता लगा है अमीर माविया मुसलमानों के खलीफा, वो आपसे बड़ी मोहब्बत करते हैं, आपकी बड़ी इज्जत करते हैं, उनके पास इतने गुलाम आते हैं, आप जाकर हमारे लिए गुलाम नहीं ला सकते, उनसे जाइए कहिए वो एक गुलाम दे देंगे, ताकि वो गुलाम मेरी और आपकी खिदमत करेगा, सारे घर की काम मुझे करने पड़ते हैं, थकावटें मुझे होती हैं, आपको हमारा ख्याल ही नहीं है। अबू मुस्लिम खौलानी रहिमहुल्लाह फरमाते मैं समझ गया कि पड़ोसन कोई फेरा मार गई है, ये जो मिलने के लिए आती हैं, ये जो दोस्ती के रूप में, सहेलियों के रूप में, गमखारी के रूप में, अरे बहन सऊदीया में रहकर भी घर में रोटियां पकाती हो, एक रियाल की चार मिलती हैं बाहर से, तुम्हारा खामी पता नहीं क्या है, आटे की बोरी लाके घर में फिरा, सुबह भी ना रोटी पकानी पड़ती है, दोपहर को भी पकानी पड़ती है, रात को भी पकानी पड़ती है, अरे बाजार से एक रियाल की चार, खामी को कहा करो आज मैंने बर्तन धोने हैं, खाना बाजार से आएगा, आज मैंने कपड़े धोने हैं, बाजार से आएगा। वो समझ गए कोई ना कोई कान भर गई इसके, अब ये दुआएं अल्लाह इनकी बड़ी कबूल करता था, अल्लाह के बड़ी वली थे, फौरन हाथ उठा करके थे, ऐ अल्लाह जिसने मेरी बीवी को मेरे खिलाफ भरा है अल्लाह तू उसको अंधा कर दे, और अपनी बीवी को समझाते हैं,
उसको दीन इस्लाम की बातें बताते हैं, फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा का किस्सा सुनाते हैं। फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा प्यारे हबीब जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आती हैं, कहती हैं बाबा चक्की चला चला के हाथों पे छाले पड़ चुके हैं, बाबा पानी की मशकीजा उठा के कंधे पे निशान पड़ चुके हैं, बाबा घर में झाड़ू दे के बाल खाक आलूद हो जाते हैं, आटा खुद पीसती हूँ, रोटी खुद पकाती हूँ, आग खुद जलाती हूँ, थक जाती हूँ, बाबा कोई गुलाम ही दे दो। इमामुल अंबिया अपनी उस बेटी के लिए जिसके आने पर खड़े हो जाते, चादर को जमीन पे बिछाते, माथे को चूमते, जिसको करीब करके कहा था फातिमा तेरी और मेरी जुदाई का वक्त आने वाला है। फातिमा रो पड़ी थी, फिर करीब करके कहा था ना रो बेटी, खानदान में सबसे पहले तू ही आकर मुझसे मुलाकात करेगी। फातिमा हंसने लग गई थी, इतनी मोहब्बत करते थे अपनी बेटी से। लेकिन जब बेटी की सारी बातें सुनी, हमारे यहां मां बाप अपनी बच्चियों की गलत तरबियत कैसे करते हैं, बेटियों को घर में काम करना नहीं सिखाएंगे, उनको मैट्रिक करवा लिया, एफए करवा लिया, बीए करवा लिया, एमए करवा लिया, मास्टर करवा, अरे भाई इसको जितना मर्जी जो मर्जी करवा लो, आखिर में इसने रोटी पकानी है, आखिर में इसने सालन पकाना है, आखिर में इसने खाविन के जूतों को पॉलिश करना है, खाविन के कपड़े धोने हैं, बच्चों का पेशाब पखाना धोना है, घर में झाड़ू देनी है, इसकी ये तरबियत करो। जब ये कहा जाए कि तो बेटी फिक्र ना करो, हम आपके साथ एक खादिम रवाना करेंगे। वो रवानगी ये वक्त पे खादिम तो रवाना नहीं होता, इशारा कर देते हैं यही जो तुझे लेके जा रहा है इसी को खादिम बनाना, सारे काम इसी से करवाना। अल्लाह के नबी अपनी बेटी की बातें सुनकर कहते हैं आज चौधरी है, माल ज्यादा है, जेब भरी हुई है, बेटियों की तरबियत नहीं करते, इस गम में हम गुलाम लगा देंगे, ड्राइवर दे देंगे, खादिम दे देंगे, खादमाएं दे देंगे, माइयां आ जाएंगी। अरे बताओ मोहम्मद की बेटी से बढ़कर इज्जत वाली कौन है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कहते हैं बेटी, अपने दामाद से भी कहते हैं, अपनी बेटी से भी कहते हैं, तुम्हें ऐसा अमल ना बता दूं जिसके करने की वजह से तुम्हें एक गुलाम से ज्यादा बेहतर हो तुम्हारे हक में। कहा बाबा बताइए। कहा जब खामी की खिदमत करके, रोटियां पका के, चक्की चला के, गंदुम पीस के, झाड़ू दे के, आग जला के, पानी मशकीदा में भर के लाके, जिस्म तुम्हारा टूट जाए, बिस्तर पे लेटने लगो, तो लेटते में 33 दफा सुभान अल्लाह, 33 दफा अल्हम्दुलिल्लाह, 34 दफा अल्लाह अकबर पढ़ लेना, तुम्हारे हक में खादिम से ज्यादा बेहतर है। कुर्बान जाए मानने वालों पर भी, वो एक कान से सुन के दूसरे कान से निकाला ना करते थे। अली फरमाते हैं जब से मुझे अल्लाह के नबी ने ये तालीम दी, सारी जिंदगी में कोई एक रात भी ऐसी नहीं आई जिसमें मैंने इस तस्बीह को छोड़ा हो, एक रात भी ऐसी नहीं आई कि ये पढ़े बगैर मुझे नींद आ गई हो। साहिल कहता है हसन हुसैन के बाबा जब तेरा जंगे सफीन में मशगूल थे तुम, क्या उस रात को भी ये तस्बीह पढ़ना नहीं भूले? कहा उस रात को भी नबी की दी हुई तालीम को अमल करना नहीं भूला, उस रात भी ये पढ़कर सोया। जब नबी की बेटी अपने खामिन के लिए इतना कुछ करती है, आपकी और मेरी बेटी का क्या मकाम है नबी की बेटी के मुकाबले पे कि हम उसको खामिंद की इज्जत, खामिंद की खिदमत, घरों की हिफाजत, घरों के मामलात की तरबियत ना दें। इनकी अबू मुस्लिम खोलानी की दुआ निकलती है, ओ जड़ी पड़ोसन से ना गमखार, मैंने तेरा बड़ा दुख है, तेनू वेख के मैं बड़ी सड़ दी है बिचारी, हजे छोटी जी उम्र दी है, तो मौलवी ने हजे तेन बच्चे जी ला छड़े है, हर साल बच्चा, इस साल भी बच्चा, बच्चे दो ही अच्छे बस, उनको बाकी बंद करा दे, होर नहीं चंगे होंगे, दो ही ठीक ने। इनकी जुबान से बद्दुआ निकली, वो पड़ोसन अपने घर में बैठी हुई अंधी हो गई, समझ गई कि अबू मुस्लिम खोलानी ने मेरे हक में बद्दुआ कर दी, दौड़ती हुई वापस आई, अबू मुस्लिम खोलानी रहिमहुल्लाह से माफी मांगी, अपना कसूर माफ करवाया और कहा आज तो बाद में किसी ने पुट्ठी पट्टी नहीं पढ़ावांगी, तू दुआ कर दे मेरी अखा वापस आ जाए, मेरी ये आंखें ठीक हो जाए, आज के बाद मैं किसी औरत को उसके खामिन के खिलाफ नहीं भड़काऊंगी। इसीलिए रसूलुल्लाह सल्लम ने फरमाया जो बीवी को उसके खामिंद के खिलाफ भड़काए फलैसा मिन्ना, वो हम में से नहीं है। अल्लाह के नबी अलैहि सलातु वस्सलाम उससे नाराजगी का इजहार करते,
یہ ایک مسلمان عورت کا اپنے خاوند کے ساتھ طریقہ ہے کہ جب وہ خاوند گھر میں آئے اس کا استقبال کرے، اس کے لیے تیار ہو، اس کا ہاتھ سے سامان لے، اس کے پاؤں سے جوتے کھول کے اتارے۔ سوچئے جب بیوی خاوند کے قدموں میں بیٹھ کے اس کے جوتے کھول رہی ہو، پتھر سے پتھر دل خاوند بھی ہوگا تو اس کے دل میں بیوی کی محبت جوش مارے گی یا نہیں مارے گی؟ وہ اس کے ہاتھ سے سامان لے رہی ہو، اس کو دعائیں دے رہی ہو، اس کا استقبال کر رہی ہو، اس کے دل کی کیفیت کیا ہوگی؟ اور اگر وہ کہے جی میں دا اے امیدی میں برابر ہیں، کندھے سے کندھا ملا کر چلنا ہے، عورت اور مرد کو برابر پیدا کیا گیا ہے۔ بہت سے لوگ دلائل دیتے ہیں کہ عورت مرد بالکل برابر ہے، عورت ڈرائیونگ کرے گی، مرد ڈرائیونگ کرتا ہے۔ ہم ڈرتے ہیں کہیں کل کو یہ کہنے والے یہ نہ کہہ دے مولوی جمعہ کیوں پڑھاتے ہیں، بی بی بھی جمعہ پڑھائے گی۔ یہ ہر معاملے کے اندر عورت مرد کے کندھے سے کندھا ملاتے ہیں۔ ارے اللہ نے عورتوں کو خاص کاموں کے لیے پیدا کیا ہے، مردوں کو خاص کاموں کے لیے پیدا کیا۔ عورت کی جسمانی صاف اور تقاضا کرتی ہے، مرد کی جسمانی صاف اور تقاضا کرتی ہے، اس کے لیے اور میدان ہے، اس کے لیے اور میدان ہے۔ اپنی بیٹیوں کو اپنے گھر سے روانہ کرتے ہوئے ان کو تعلیم دو کہ بیٹی اپنے خاوند کو اپنا بنانے کے لیے جادوگروں کے چکر نہیں لگانے، تعویذ فروشوں کے دروں پر نہیں جانا، عاملوں نجومیوں کے ہاتھوں میں مال اور عزت کے سودے نہیں کرنے۔ اللہ نے تجھے ایسا حلال جادو عطا کیا ہے، اگر تو اس جادو کو استعمال کرے گی تو وہ خاوند تیرا خادم بن جائے گا۔ اور حقیقت میں عقل مند عورتیں، سمجھدار عورتیں اپنے شوہروں کو اسی طرح اپنا بناتی ہیں، ان کی خدمت کر کے، ان کے سامنے جھک کے، ان کی ہاں میں ہاں ملا کے۔ ہمیں یاد ہے بڑی عظیم عورت کا قصہ ہے، ان کے گھر کے اندر اس کا جیٹھ، اس کا دیور اپنی بیویوں کو مارا کرتا تھا، اور یہ اس کا خاوند اس کو انگلی بھی نہیں لگاتا تھا۔ دورانی جیٹھانی نے بیٹھ کے پلاننگ کی کہ ہمارا تو اس کے سامنے روز ڈنڈا سوٹا ہوتا ہے، اس کو اس کا خاوند کبھی کچھ نہیں کہتا، آج اس کا خاوند آ جائے صحیح اس کو ایسے چکر میں ڈالیں گے کہ اس کی پٹائی بھی ہمارے سامنے ہونی چاہیے۔ وہ شریف عورت دروازے کے پیچھے کھڑی سن رہی تھی، ڈر گئی۔ خاوند آیا، ڈیوٹی ختم کر کے اس نے بھاگ کے دروازہ کھولا، کہنے لگی کہ بات سنیے، میری بڑی عزت ہے، آپ نے آج تک مجھ پہ ہاتھ نہیں اٹھایا، مجھے مارا نہیں، آج میری دورانی جیٹھانیوں ننندوں نے بیٹھ کر یہ پلاننگ کی ہے کہ آپ کو غصہ دلوا کے میری پٹائی کروائیں گی، تو اللہ کے لیے میری عزت کا خیال کرنا۔ خاوند نے کہا ایک بات میں تجھے کہتا ہوں، اس پہ عمل کرنا تیری پٹائی نہیں ہوگی۔ کہا کیا؟ کہا وہ مجھے جو بھی کہے اور میں تجھے جو کہوں فوراً کر دینا، میں تجھے کہوں نا چھت پہ چڑھ کے چھلانگ مار دے، چھلانگ نہ بھی مارے تو ایک دفعہ چڑھ کے جھک جانا، جو میں کہوں کرتی رہنا۔ کہا ٹھیک۔ جب وہ گھر آگے بیٹھے، ننند بھی شروع ہو گئی، دورانی جٹھانی بھی شروع، یہ جو ہے آپ کو کچھ سمجھتی نہیں ہے، یہ آپ کی بات مانتی نہیں ہے۔ نے کہا اچھا ادھر آؤ، وہ بھاگ کے آئی، پانی لے کر آؤ، وہ بھاگ کے جا کر لے کر آئی، جوتے لاؤ، وہ بھاگ کے لے آئی، کوٹھے پہ چڑھ جاؤ، وہ سیڑھی چڑھتی بھی گئی، پانچ دس دفعہ اس نے بھگایا دوڑایا، جو وہ کہے ادھر زبان سے نکلے، ادھر وہ عورت پوری کر دے۔ جب یہ ساری تھک ہار کے بیٹھ گئی تو وہ کہنے لگا اللہ کی بندیوں ذرا یہ بتاؤ، میری زبان سے جملہ نکلتا ہے اور میری بیوی پوری کر دیتی ہے، میں ماروں کس لیے، میں ہاتھ کس لیے اٹھاؤں؟ جس گھر کے اندر عورت اپنے آپ کو خاوند کی خادمہ سمجھ لے کہ جو میرے خاوند نے کہنا ہے میں نے اس پر عمل کرنا ہے، بشرطے کہ وہ اللہ اور اس کے رسول کے حکم کے خلاف نہ ہو، ایسے گھر میں سکون رہا کرتا ہے۔ اور اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خاوند کو عورت کے لیے جنت کہا ہے یا جہنم کہا، عورت کے لیے اس کا خاوند، اس کا مرد یا اس کی جنت ہے یا اس کی جہنم ہے، اگر اس کے حکموں کی تابے داری کرتی ہے یہ اس کی جنت ہے، اور اگر یہ اس کی مخالفت کرتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی عورت اس حال میں فوت ہو کہ اس کا خاوند اس سے راضی ہو، یہ سیدھی اللہ کی جنت میں داخل ہوگی۔ اے مسلمان بیوی، اس کے برعکس یہ نہ ہو کہ انسان اپنے گھر میں آئے اس کو گھر کچرے کا ڈھیر نظر آئے، گندگی، بدبو، بچے گندے، گھر کا حالات گندے، سیٹی خراب، بیڈ روم گندا، نہ سونے کے لیے آرام کی جگہ ہے، نہ بچوں کا شور و غل وہ تھمتا ہوا نظر نہیں آتا۔ اگر ایسا ماحول ہو تو پھر خاوند کا گھروں میں دل نہیں لگا کرتا، بلکہ وہ اپنے گھر سے باہر، اکثر آپ نے دیکھا ہوگا
औरतों की अक्सर शिकायत यही रहती है, अजी जो मेरा खामिद है वो तो घर में आता ही नहीं है, वो दोस्तों में रहता है, वो बाहर रहता है। अल्लाह ने तुझे हलाल जादू के वो तरीके दिए हैं, तू उसको इस्तेमाल क्यों नहीं करती? तेरा खामिद घर में आए उसका इस्तकबाल करो, बेहतरीन कपड़े पहन के, बेहतरीन जेवर पहन के, हाथों में फूल फूलों के गजरे पहन के, मुख्तलिफ अंदाज से अपने खामिद को अपना बनाने की तरफ, अपनी तरफ रागिब करोगी, यह खामिद एक लम्हा भी घर से बाहर जाया नहीं करेगा। और जब उसको घर में सुकून नहीं, जब उसको घर में ना वक्त पे खाना मिलता है, ना उसको कपड़े इस्त्री किए हुए मिलते हैं, उसको हर चीज बाहर से करवानी पड़ती है। वो कहता है जो हर काम बाहरों करवाना तो टाइम भी फिर उतना ही लावा, इसलिए वो घर का रुख नहीं करता। शोहर की मोहब्बत हासिल करने का दूसरा तरीका यह है, औरत अपने खामिन के लिए जेबो जीनत करे, मेहंदी लगाए, शोहर के लिए बने सवरे, अपने आप को दुल्हे के सामने खूबसूरत अंदाज में पेश करे। दुल्हे के सामने का मतलब यह ना समझना कि यह शादी के चंद महीने की बात है, यह शादी के चंद महीने की बात है। जिस औरत ने अपने खामिन को अपना बनाना होता है वो सदा दुल्हन ही होती है। जो औरत अपने आप को अपने घर में सुकून के साथ जिंदगी गुजारना चाहती है वो सदा दुल्हन ही होती है, उसका खामिन सदा दुल्हा ही होता है। जब उसको इस अंदाज में डील करती है तो घरों में सुकून होता है। उससे प्यारी बातें करे, उसका दिल मोए, उसके साथ अच्छी अच्छी गुफ्तगू करे, अगर उसका हंसने का मूड है तो हंसी मजाक की बातें करे, अगर उसको गुस्सा आ रहा है, अक्सर औरतों को देखा होगा खामिन को जितना गुस्सा आएगा औरत उतना खुश होगी, चंगा चंगा पंपड़ बल्ले ने किसे पास हूं आज खूब लड़के आया, वो गुस्से में बैठा ही उसको और हंस रही है ताकि उसका सुई जो है पारे वाली वो और ऊपर चढ़ती जाए। जब खामिद गुस्से में है बीवी हंसेगी तो गुस्सा ज्यादा होगा या नहीं? खामिद का हंसी मूड का मूड है, हंसी मजाक का इरादा है, और वो बीवी अब उसे बात का जवाब नहीं देती। वो कोई शेर पढ़ता है उसका जवाब, वो अच्छा जुमला कहता है उसका जवाब नहीं, वो मीठी बात करता है उसका जवाब नहीं, उसका मुंह गोभी के फूल की तरह फूला हुआ है, तो क्या ख्याल है? ये खामिद के दिल में इज्जत का जरिया बनेगा? ये खामिद के दिल में सुकून का जरिया बनेगा? महमूद गजनवी रहमहुल्लाह, उनका गुलाम अय्याज था, बाकी जितने वजीर थे अय्याज से बड़ा हसद करते थे कि बादशाह इसका बड़ा ख्याल करता है, बादशाह उनको टालता रहता। एक दिन कहने लगा, अच्छा आओ मैं आज तुम्हें नतीजा निकाल के बताता हूं मैं अय्याज से इतनी मोहब्बत क्यों करता हूं। बादशाह ने एक बड़ा कीमती मोती मंगवाया, अपने सारे वजीरों को बिठा लिया और वो मोती पहले के हाथ में दिया, हथौड़ी दी कि इस मोती को तोड़ दो। अब मोती लाखों रुपए का मोती था एक, तो कहने के बादशाह सलामत है, ये मोती तो बहुत कीमती है, अगर हमने तोड़ दिया तो जाया हो जाएगा। कहा चलो अगले को दे दो, उसको दिया। वो कहने का बादशाह सलामत, जान की अमान पाऊं तो ये मोती बहुत कीमती है, बड़ा नुकसान होगा इसको ना तोड़वाइए। सारों को दे दिया, किसी ने नहीं तोड़ा, सब यही बहाने करते। जब उस गुलाम अय्याज के पास वो मोती आया, उसने कहा इसको तोड़ दो, उसने कहा अभी तोड़ता हूं बादशाह सलाम, मोती रखा, हथौड़ी मारी और तोड़ दी। अब जितने वजीर से कहते, निकट्ठू गुलाम बेवकूफ पागल, लाखों रुपए को तूने बर्बाद कर दिए, इस मोती को तोड़ दिया, क्यों तोड़ा? तो बड़ी प्यारी जवाब में उसने बात कही, कहा तुम्हारे लिए मोती लाखों रुपए का है, मेरे लिए बादशाह का जुमला लाखों रुपए से भी ज्यादा कीमती है। तुम्हें मोती कीमती है और मुझे अपना बादशाह अपने मालिक की बात मानना ज्यादा कीमती। बीवी इज्जत तभी पाती है जो खामिद कहता जाए, ये उसके सामने सर झुकाती जाए। कितनी भी कीमती बात हो, सबसे कीमती बात यह है कि बीवी अपने खामिद के सामने झुक जाए, अपने खामिद का ख्याल रखे, उसकी हां में हां मिलाए, उसके लिए तैयार हो, उसका इस्तकबाल अच्छे तरीके से करे। जब इस तरह करेगी, आप देख लीजिए शादी के पहले अय्याम, शादी के दो चार तीन महीने वो मियां बीवी के बड़े अच्छे गुजरते हैं। क्यों? उन तीन चार महीने छह महीनों में बीवी अपने खामिन का बहुत ख्याल रखती है, उसके लिए तैयार होती है, उसका वक्त पे इस्तकबाल करती है, उसके लिए खाना वक्त पे लाती है, उसके लिए बेहतरीन बालों के डिजाइन बेहतरीन बनाती है, खुशबुएं बड़ी अच्छी लगाती है। और जूं जूं वक्त गुजरता जाता है वो उस तरह सारे सारे काम छोड़ देती है। खामिन आता है, उसके करीब जाती है, अभी हाथों से लहसुन काट के आई है, अदरक काट के आई है, प्याज काट के आई है, जिस्म से अदरक प्याज की बू निकल रही, पसीने की बू है, गंदे पुराने मैले कपड़े हैं, उसने खामिद को भुला दिया। जब औरत इस तरह खामिद को भुला देती है, खामिद इस बीवी को भुला देता है, वो अपना वक्त बाहर गुजारता है।
अगर औरत उसी तरीके से अपने खामिंद का इस्तकबाल करती रहे, उसकी तरफ उसी तवज्जो और प्यार के साथ अपना ताल्लुक बढ़ाती रहे, तो खामिंद भी अपना ताल्लुक ऐसी बीवी के साथ बढ़ाता रहता है। औरतों को तो औरतों को जो पैदा किया गया है, बचपन से ही इनको जेब और जीनत बड़ी पसंद है, बचपन से ही इनको आराम आसाइश जेवर तैयार होना ये बचपन से ही इनको पसंद है। हजरत सलमान फारसी अपने इस्लामी भाई अबू दरदा के घर जाते हैं, जरा सुनिए दो सहाबियों का किस्सा। उसकी बीवी को देखते हैं, वो पुराने कपड़े, बुरे हाल, सर में तेल नहीं, मैले बाल, मैला जिस्म, मैले कपड़े, बिल्कुल आम कंडीशन में बैठी हुई। जवाब में कहते हैं कि ऐ मेरी बहन, तुम्हारा खामिद कहां है, तुम्हें क्या हुआ, इतने सादा कपड़े, उसके लिए कुछ तैयारी नहीं करती, क्या वजह है। जवाब में कहती है कि तुम्हारे भाई को दुनिया की किसी चीज से रगबत नहीं है, दुनिया की किसी चीज से रगबत नहीं है, उसको औरतों से भी कोई रगबत नहीं है, वो मेरी तरफ तवज्जो ही नहीं करता है, रगबत ही नहीं करता है, तो मैं भी उसके लिए तैयार नहीं होती हूं। तो ये हजरत सलमान अबू दरदा को कहते हैं, तुझ पे अल्लाह ने तेरी बीवी का हक रखा है, ये इबादत भी अल्लाह को पसंद नहीं कि इंसान बीवी को बुला दे, बच्चों को बुला दे, घर वालों को बुला दे, तीन दिन के लिए, फिर 40 दिन के लिए, फिर 4 महीने के लिए, फिर साल के लिए, फिर सारी उम्र के लिए, ये पिछले ठेके पे देगा किसी ने, यहां से छुट्टी जाते हुए सवाल लिखते हैं, मौलाना साहब हम 3 साल के बाद छुट्टी जा रहे हैं, लेकिन हमारा प्रोग्राम है, एयरपोर्ट से ही पहले रायमंड जाएंगे, चिल्ला लगाएंगे, फिर कहीं और जाएंगे, तुझे अल्लाह का डर नहीं है। उमर इब्ने खताब ने कानून जारी किया, जो इंसान मैदाने जिहाद में हो, बॉर्डर पे हो, काफिरों से जंग कर रहा हो, 4 महीने के बाद उसे भी अपनी बीवी के पास आना जरूरी है, 4 महीने के बाद बीवी के पास आना जरूरी है। यहां 4 साल के बाद जाता है तो तश्कील उस गांव में हो भी जाए, पता नहीं कैसा अजीब दीन है, उस गांव में तश्कील हो भी गई, ये घर है, घर के साथ मस्जिद है, रात को मस्जिद में सोना है, अपनी बीवी के पास जाकर नहीं सोना, क्यों, हजरत साहब ने मना किया है, ये अल्लाह का दीन है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, तुम घर से बाहर निकलते हो, किसी औरत को देखते हो, तुम्हें अच्छी लगती है, फौरन अपने घर को लौट जाओ, अपनी बीवी से अपनी ख्वाहिश पूरा करो, जो उसके साथ है वही तुम्हारी बीवी के साथ। नबी तो ये तालीम दे रहे, और यहां 4-4 महीने, साल साल वाले अपने गांव की मस्जिद में तश्कील होने के बावजूद अपनी बीवी को सलाम करने के लिए जाने के लिए तैयार नहीं। हजरत ने मना किया है, ये शैतान है, इससे इंसान का दिल दूर होता है। ये तालीम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम नहीं, हजरत सलमान की इस बात का। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इल्म हुआ तो अल्लाह के नबी ने अबू दरदा को यही कहा, सलमान ने सच कहा है, तुझ पे तेरी बीवी का हक है। सही बुखारी में है, उम्मे खालिद फरमाती है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक धारीदार काला कपड़ा, बड़ी खूबसूरत सी चादर तोहफे में मिली। आपने सहाबा से पूछा, ये हदीये में किसको दूं, सहाबा खामोश रहे कि आप ही अपना बेहतर फैसला फरमाइए। तो अल्लाह के नबी फरमाते हैं, उम्मे खालिद को लेकर आओ, उम्मे खालिद को लेकर आओ, ये भी छोटी सी बच्ची थी, अल्लाह के नबी के पास लाएगी। आपने इसे गोदी में ले लिया और अपने दस्ते मुबारक से इसके ऊपर चादर उड़ा दी, चादर बड़ी अच्छी लगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस बच्ची से इसका दिल बहला रहे हैं कि तू बहुत प्यारी लग रही है, ये चादर बड़ी खूबसूरत है, तू इस चादर के अंदर बहुत प्यारी लगती है, इस चादर को पहनो, जेबो जीनत इख्तियार करो। मुराद किया कि औरतों के लिए जेबो जीनत शरीयत का तकावा है, बच्चियों को अच्छे कपड़े पहनाना, बीवियों को अच्छे कपड़े पहनाना, अच्छा लिबास लाना, इसका यह मतलब नहीं है। मौली साहब ने कहा, बीवियों को अच्छे कपड़े पहनाने चाहिए, सुबह को अपनी अपनी बीवियों को 500 रियाल देके पांडा मार्केट में भेड़ बकरी की तरह छोड़ दो, जा जिला पसंद आंदे ही लाया, और वो भी आकर कहती है मौलवी के पल्ले पड़ी हूं, इसको तो शॉपिंग करनी नहीं आती है, सारे कपड़े मुझे ही खरीदने आते हैं। अपनी बीवियों को बाजार में भेजने वालों, बगैर महरम के औरतों को मर्दों के रश में छोड़ देने वालों, अगर तुम्हारे अंदर गैरत है तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस सुन लो, जब औरत अपने घर से निकलती है शैतान इसके साथ होता है, और जब औरत ने जाना ही कपड़े वाली दुकान पर है, जिसने कपड़ा खींच के इसको बेंच के पीछे बिठाकर खुद इससे डीलिंग करनी है, उसने कहना सूट कितने का, जी 500 रुपए का, हाँ पहले तो मैं आपसे 400 का ले गई थी,
अजी अब थोड़ी सी महंगा, चलो आप बड़े अच्छे बात आई हैं, आप 450 का ले जाएं। ये घर में आती है बड़े गुस्से से, आप 650 का लाए थे, मैं 450 का लाई। शॉपिंग करनी आती है आपको? ये नहीं सोचता कि ये 200 रुपए की डिस्काउंट करवाने वाली अपना नंगा चेहरा करके उस बेगैरत को दिखाती है, उससे लोच में बातें करती है, आवाज नरम करके बातें करती है, गैरत का जनाजा निकालती है। ऐसी बेगैरती में 200 की अगर 2000 भी बच जाएं, गैरतमंद मुसलमान बर्दाश्त नहीं किया करता। औरतों को खुद लिबास ला कर दो, उनको खुद अच्छी चीजें ला कर दो, या कम अज कम अपने साथ उनको लेकर जाओ अगर कहीं बहुत मजबूरी है, वगरना ये बाजार शैतान की जगह है जहां पर शैतान बहुत जल्दी वार करता है। और मुसलमान बच्चियों की इज्जतों पर कभी लोग जुमले कसते हैं, कभी इशारे करते हैं, और जहां अनारकली का बाजार हो, मुठ भीड़ कंधे से कंधा टकराता हो, वहां 10 दरादी भी होती है, और मुसलमान मर्द को, मुसलमान खाविन को, मुसलमान बाप को, मुसलमान भाई को, मुसलमान शोहर को कोई टेंशन नहीं होती। मेरी बीवी बाहर निकली है, कहां कहां गई है, ये उसको, ये काम उसके काम नहीं है, वो करना फी ब्यूटी कुन, उसको घर में रहने का पाबंद किया गया है, मजबूरी की हालत में घर से निकलना है, बाजार की सारी शॉपिंग करना, बाजार से सामान खरीद के लाके देना, ये मर्द की जिम्मेदारी है। घर में बच्चों की तरबियत करना, खाविन की इज्जत, उसके माल, उसके घर की हिफाजत करना, ये औरत का काम है, बाजार के काम मर्द के काम है। हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उसामा से बहुत प्यार था, अपनी औलाद की तरह मोहब्बत करते थे। आयशा फरमाती है, एक दिन उसामा हमारे घर में गिर गए, चोट लग गई, खून निकल आया, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने गोद में लिया, उसका खून साफ कर रहे, उससे प्यार कर रहे, और मोहब्बत में कहते हैं, उसामा अगर तुम मेरी बेटी होती, मैं तुम्हें जेवर पहनाता, अच्छे कपड़े पहनाता, आप उनको तसल्ली दे रहे, उनका दिल लुभा रहे, प्यारी बातें कर रहे। साबित क्या हुआ कि लड़कियों को, बच्चियों को अच्छी तरबियत, अच्छा लिबास, अच्छा जेवर, उनकी इस महज पे तरबियत करनी चाहिए कि कल को इसमें किसी और के घर में जाना है, और जिस घर में जाना है अगर इसकी इस्लामी तरबियत होगी, वो घर इस्लाम का किला बनेगा, और अगर इसकी तरबियत अंग्रेज के कानून के मुताबिक होगी, गंदे माहौल के मुताबिक होगी, तो वो घर और इसकी नस्ल जो आगे चलनी है, इसकी गोद से जो नस्ल निकलनी है, वो सारी नस्ल भी बर्बाद होगी, वो सारी औलाद भी बर्बाद होगी, उस पर मुहम्मदियत की छाप नहीं होगी बल्कि मगरब की छाप होगी। उम्मुल मोमिनीन आयशा फरमाती है, एक मर्तबा हजरत सौदा रजी अल्लाह तआला अन्हा अच्छे लिबास पहनकर, खूब तैयार होकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई, हमारे घर में आई। आयशा फरमाती है, मुझे और हफ्सा को रजी अल्लाह तआला अन्हुमा, हजरत सौदा पर बड़ा रश्क आया, हमने कहा आज ये नबी के लिए बड़ी तैयार होकर आई है, बड़े अच्छे कपड़े पहनकर आई है, ये तो नबी को अपनी तरह मुतवज्जा कर लेगी, नबी इसकी तरफ झुक जाएंगे। कहा यह सोचकर हम दोनों ने ऐसी शरारत की, ऐसा डराया हजरत सौदा को कि वो भागकर साथ वाले खेमे के अंदर दाखिल हुई, वहां गिर पड़ी, उनके जिस्म पे, उनके कपड़ों पे मट्टी लग गई। इतने में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले आए, हजरत हफ्सा और हजरत आयशा हंसने लग गई, अल्लाह के नबी ने पूछा मामला क्या है, हजरत सौदा ने इन दोनों की तरफ इशारा करके कहा इन्होंने मुझे डराया, मैं उस खैमे में दाखिल हुई, गिर गई, मेरे कपड़े गंदे हो गए। अल्लाह के नबी सल्लम हजरत सौदा के पास आए, अपने हाथ से उनकी मट्टी को झाड़ा, उनके कपड़ों को झाड़ा, और उनकी दिलजोई की। क्या साबित हुआ? मोमिनों की माएं रसूलुल्लाह सल्लम के लिए तैयार हुआ करती थी, अल्लाह के नबी की खुशी के लिए अच्छा लिबास पहनती, ज़ेबो ज़ीनत इख्तियार करती। हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाते हैं, एक सफर में हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास थे, अल्लाह के नबी की ये बीवी फरमाती है, मैंने नबी की खुशी के लिए अपने सर में जर्द रंग की खुशबू लगाई, वो खुशबू बहकर मेरे चेहरे पर आ गई, अल्लाह के नबी सल्लम ने मुझे देखा तो मोहब्बत से फरमाया, तुम्हारा रंग आयशा अब बहुत अच्छा लग रहा है। आप शोहर के लिए जेबो जीनत पर अपनी जोजा मोहतरमा को दुआएं दे रहे हैं, उसका हौसला बुलंद कर रहे हैं, उसकी दिलजोई कर रहे हैं। दोनों हदीसें आपने सुन ली, दोनों हदीसों का मतलब क्या है कि नबी की बीवियां नबी के लिए तैयार हुआ करती थी। जरा इन हदीसों को लेकर जाइए अपने अपने घर में, हमारी बेग में भी तैयार होती हैं खामिंदों के लिए, हमारी बेग में खामिंदों के लिए तैयार होती हैं, या फंक्शन में जाने के लिए तैयार होती हैं, किसी पार्टी को अटेंड करने के लिए तैयार होती हैं, किसी शादी में जाने के लिए तैयार होती हैं, शॉपिंग करने के लिए जान। अगर बीवी को आधा घंटे पहले बता दो ना
कि तुम्हारी फला ने दावत की है, फला घर में, फला फैमिली की दावत है, चले, वो आधा घंटे जाने की बजाय लड़ाई शुरू कर देगी। आपने इतना लेट मुझे बताया क्यों है? आधे घंटे में तो मेरी तैयारी नहीं हो सकती, मैं कोई ड्रेस चॉइस नहीं कर सकती, कौन सा पहनकर जाऊं, उसके मैचिंग में कौन सी ज्वेलरी हो, खुशबुएं कौन सी, मेकअप क्या हो, उस लाइट मेकअप हो, डार्क मेकअप हो, मैं तैयारी नहीं हो सकती। आपने इतना थोड़ा टाइम मुझे किया, कम से कम दो घंटे तो देते। अरे ये ज़ेव और ज़ीनत तो खामिद का हक है, और 24 घंटे सपाट सा पत्थर जैसा चेहरा देखने वाला खामिद जब दावत पे निकलते हुए दो घंटे के बाद अपने गुरफा से ड्रेसिंग टेबल के पास से हटने वाली बीवी को देखता है तो वो भी ऊपर से लेके नीचे तक चार दफा देखता है, ये मेरे वाली है या कोई और आ गई, चेंज तो नहीं होगी, ऐसा मुंह मत्था मैंने तो इसका पहले नहीं देखा, मेरी टूटी हुई किस्मत में इसका ये चेहरा देखना नसीब में नहीं है। जब ये घर से बाहर निकलती है, जब ये शादी में जाती है, जब ये, वो कहती है जी अगर खामिद कहे भी ना आप मेरे लिए तो तैयार नहीं होती, कहते तू तो रोज ही इतने पियाओ ना तेनू तैयार होए की खाना। वहां तो वन सवन्नी औरतें आती हैं, मोहल्लेदार आती हैं, बाहर की औरतें आती हैं, खानदान इकट्ठा होता है, अगर वहां मामूली सा लिबास पहन के जाऊंगी मेरी इंसल्ट हो जाएगी, मैचिंग ज्वेलरी नहीं होगी मेरी इंसल्ट, वहां मैंने जाके अच्छा लिबास, अच्छे कपड़े, अच्छा लिबास, ज़ेबो ज़ीनत, मेरी चौधराहट, मेरा मेरी टांग ऊपर हो, सब कहे जी माशाल्लाह इनके पास हर सूट के साथ की जूती, हर सूट के साथ की ज्वेलरी इनके पास, खामिद को नसीब नहीं। वो एक औरत ने कहा ना अपने खामिद को कि जनाब आपने मेरे 10 सूट लेके दिए हुए हैं और 10 के 10 मोहल्ले वालों ने देख लिए हैं, 10 के 10 मैंने मुख्तलिफ फंक्शनों में पहन के लोगों को दिखा दिए, अब कोई और सूट ले आओ। वो कहता है बीबी मेरी तनख्वाह बहुत थोड़ी है, तू सूट मेरे से और ना मांग, मोहल्ला चेंज कर लेते हैं, कहीं और चले जाते हैं वहां दिखा लेना। ये सारा बनाओ सिंगार, ये सारी ज़ेबो ज़ीनत, ये सारी दिलकशी, ये सारी तैयारी दावतों में जाने के लिए, फंक्शन में जाने के लिए, लोगों को दिखाने के लिए, और मोहम्मद अलैहि सलाम की बीवी हजरत हफ्सा, हजरत आयशा, हजरत सौदा अपने रसूल अलैहि सलातो व सलाम के लिए तैयार होती, आपके लिए खुशबुएं लगाती, आपके लिए अच्छे लिबास पहनती, आपके लिए ज़ेब व ज़ीनत इख्तियार करती। ये हलाल जादू है, इस जादू के जरिए अपने खामिंदों को अपनी मुट्ठी में कीजिए, उनकी अतात कीजिए, उनकी हां में हां मिलाइए, उनके लिए अच्छा लिबास पहनिए, उनके लिए अच्छी खुशबू लगाइए। खामिद के लिए खुशबुएं नसीब नहीं, और बाजार में जाने के लिए परफ्यूम की आधी बोतल खाली कर दी जाती है, और रसूलुल्लाह सल्लम क्या फरमाते हैं गौर कीजिए, जो औरत अपने घर से निकलती है खुशबू लगाती है उसकी खुशबू ना महरम मर्दों के नाक तक पहुंचती है। मोमिना औरत है, पाकबाज औरत है, बड़ी पहुंची हुई है, वलिया है, जो औरत अपने घर से खुशबू लगा के निकले उसकी खुशबू गैर महरम मर्दों तक पहुंचे। मोहम्मद करीम इमामुल अंबिया फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फहिया ज़ानियतुन ज़ानियतुन ज़ानिया, ये ज़ानी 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 बदकार औरत है, ये ज़ानिया औरत है, ये बदकार औरत है, ये गंदी औरत है जो खुशबू लगा के बाहर निकलती है और गैर मर्दों तक उसकी खुशबू पहुंचती। अल्लाह के लिए सोचिए, अपनी बीवियों को शादियों के लिए शादी हाल ले जाने वालों, अपनी बीवियों को फंक्शन अटेंड करवाने के लिए ऐसी जगहों पे ले जाने वालों जहां खाना मर्द आके रखते हैं, जहां सर्विंग बेरे करते हैं। वो मेरी मिसाल देते हैं जी मौलाना साहब इतनी सख्ती तो अच्छी नहीं होती, हम बाहर निकलते हुए परफ्यूम यूज नहीं करते। अच्छा आपकी बेगम बाहर निकलते हुए फेस पाउडर लगाती हैं या नहीं, लिपस्टिक लगाती हैं या नहीं, आईलाइनर मिस्कारा लगाती हैं या नहीं, आई शेड लगाती हैं या नहीं, इन सारी चीजों में खुशबुएं हैं या नहीं है, इन सारी चीजों में भी तो खुशबू है। एक औरत की खुशबू, बनी इसराइल की एक औरत छोटे कद की, उसने अंगूठी पहनी हुई, दरमियान में खला नगीना रखा हुआ, जब मर्दों के पास से गुजरती अपनी उस अंगूठी को घुमा देती, मर्दों तक उसकी खुशबू जाती, वो घूमकर उस औरत की तरह मुतवज्जा होते। इस औरत को उस दौर के अंदर भी फितना औरत कहा गया, और आज अल्लाह रहम फरमाए परफ्यूम, मर्दाना परफ्यूम, जनाना परफ्यूम, और ये जनाना परफ्यूम खामिंद के लिए लगाना नसीब नहीं होता, रात को उसके पास आते हुए तैयार होना नसीब नहीं होता। वहां तो वही किचन से
गंदगी और बू के अंदर पसीनों में पुराने कपड़ों में आकर उसके पास लेट जाएगी और बाहर जाते हुए तैयारी करेगी। हजरत आयशा फरमाती हैं, एक बार मैंने अपने दुपट्टे को जाफरान की खुशबू में भिगोया और फिर वो उससे दुपट्टी उस दुपट्टे से खुशबू फूटने लगी तो मैं आकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठी। अल्लाह के नबी को बड़ी खुशी और मुसर्रत महसूस हुई। नबी की बीवियां तैयारी करके खुशबू लगा के खुशबुओं में नहा के अपने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने खामिंद अपने शोहर के पास आया करती थी, उनको राजी करती थी। आज खुशबू लगा के औरत घर से बाहर निकलती है, पार्टी अटेंड करती है, फंक्शन में जाती है, बाजार में जाती है, ब्यूटी पार्लर से तैयार होकर जहां रास्ते में से गैर मर्द इसकी खुशबू को सूंघते हैं फिर ये तैयार होकर अपनी शादी के लिए निकलती है। बुखारी और मुस्लिम में है, हजरत आयशा फरमाती है जब खामिंद की सवा इज्जत की जाए खामिंद फिर क्या सलूक करता है, सुनिए बुखारी और मुस्लिम की इस रिवायत को सामने रखिए। हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती है हम एक सफर में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास साथ थे, एक मकाम पे पहुंचे जहां पर हमारा हार गुम हो गया। आपने पूरे काफले को रोक दिया कि पहले हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा का हार तलाश किया जाए। सहाबा आयशा का हार तलाश कर रहे रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो भी हार तलाश कर रहे। बिलाखिर वो हार ऊंटनी के नीचे से मिला। हार के तलाश करते हुए असर की नमाज का वक्त आ गया, काफले के पास पानी नहीं है, आसमान से तयम्मुम की आयात नाजिल हो गई। अल्लाह के नबी ने पूरे काफले को रोककर अपनी बीवी का हार तलाश करवाया। हजरत आयशा फरमाती है उस्मान की बीवी मेहंदी लगाया करती थी, सिंगार किया करती थी, खुशबू लगाया करती थी, फिर उन्होंने इसका इस्तेमाल छोड़ दिया। एक दिन हजरत आयशा के पास आई, मैंने पूछा क्या बात है, क्या तुम्हारे शोहर उस्मान मौजूद नहीं है? वो कहती मौजूद तो है लेकिन उन्हें मुझसे कोई सरोकार नहीं है, उनको औरतों की ख्वाहिश नहीं है, मैं किस लिए जेबो जीनत करूं। हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने यह किस्सा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुनाया। अल्लाह के नबी अलैहि सलातु वस्सलाम हजरत उस्मान को बुलाते हैं और कहते हैं उस्मान जिस पर मेरा ईमान है क्या तेरा ईमान उस पर नहीं है? जिस पर मेरा ईमान है क्या तेरा ईमान उस पर नहीं है? कहा अल्लाह के नबी मेरा भी उस पर ईमान है। तो फरमाया फिर हमें नमूना बनाओ। हम अपनी बीवियों के पास जाते हैं, उनके साथ खेलते हैं, उनके साथ हंसी मजाक करते हैं, वो हमारे लिए तैयार होती हैं। औरतों को इस तरह किनारे पर लगाकर आप समझो कि 24 घंटे में मुसल्ले पर बैठ जाओ तो ये इबादत नहीं कहलाती। रसूलुल्लाह सल्लम अपनी बीवियों का हक अदा करते, बीवी नबी के लिए तैयार होती, नबी रोजा भी रखते, अफ्तार भी करते, तहज्जुद भी पढ़ते, रात को अपनी बीवियों का हक भी अदा करते। करीमा बिनते हमाम कहती हैं मैं हरम शरीफ में क्या में थी, हजरत आयशा भी वहीं तशरीफ लेकर आई तो सवाल करने वालों ने हजरत आयशा से पूछा कि आप मेहंदी के बारे में क्या कहती हैं, मेहंदी के बारे में क्या कहती हैं? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जोजा फरमाती हैं कि मेरे महबूब मेरे आका जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेहंदी बहुत ज्यादा पसंद थी और मैं अपने नबी के लिए जेबो जीनत करती थी, मैं उनके लिए मेहंदी लगाती थी। और आज आप जाइए हरम में, जिस औरत ने उमरे पे जाना हो, सुबह उसने उमरे का सफर करना है, सारी रात बैठ के मेहंदी लगाएगी हाथ पे, इसको शर्म नहीं आती कि जब इसने एहराम की हालत में होना है तो दस्ताने पहनना इसके लिए जायज नहीं है, तो ये मेहंदी किसके लिए लगाई गई? ये हाथ छुपाना, दस्ताने पहनना, हाथ चादर में तो छुपाए जा सकते हैं लेकिन दस्ताने नहीं पहने जा सकते। जब तुम सफर पे निकल रही हो तुम्हें मेहंदी की क्या जरूरत है? तुम्हारा खामिद घर पे है, तुम हाथ पे मेहंदी लगाओ, पांव पे मेहंदी लगाओ, उसके नक्शो निगार बनाओ अपने खामिद के लिए, क्योंकि ये चीज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पसंद थी। अल्लाह के नबी की बीवी आपके लिए लगाया करती थी, मगर आज बहुत से ऐसे बदनसीब खामिंद हैं जिनकी बीवियां उनको जेबो जीनत की हालत में या शादियों पे नजर आती हैं या कोई पार्टी हो वहां नजर आती है, यहां या कहीं चार औरतें मिल बैठेंगी तो वहां नजर आती है, उनको उनके लिए तैयार होती भी बीवी नजर नहीं आती। जब बीवी खामिंद के लिए तैयार नहीं होती तो याद कर लीजिए खामिंद के दिल के अंदर भी बीवी की वो इज्जत पैदा नहीं होती। सहाबा से आसार मिलते हैं, सहाबी जिस तरह उनकी बीवियां अपने खामिदों के लिए तैयार होती थी, सहाबा अपनी बीवियों के लिए तैयार हुआ करते थे। वो खुशबू लगाते, किसी ने पूछा आप क्यों खुशबू लगाते हैं? कहा जिस तरह मैं चाहता हूं मेरी बीवी मेरे पास आए तो उसमें से खुशबू आ रही हो, इसी तरह वो भी चाहती है कि जब मैं उसके पास जाऊं तो मेरे जिस्म में से बदबू ना, जो चीज मुझे अच्छी लगती है वो भी एक इंसान है उसको भी अच्छी लगती है। जब औरत खामिंद की
خدمت کرنا اپنا نصب العین بنا لیتی ہے، خدمت کے ذریعے اس حلال جادو کے ذریعے خاوند کو اپنی مٹھی میں کرتی ہے، پھر خاوند بھی اس کے لیے اس کی تمناؤں کو، اس کی خواہشات کو اپنے سامنے رکھتا ہے، کبھی بازار سے آتے ہوئے پھولوں کے گجرے لے کر آتا ہے، کبھی پھولوں کے ہار لے کر آتا ہے، کبھی اچھی خوشبوئیں لے کر آتا ہے، کبھی اچھا لباس لے کر آتا ہے۔ جب خاوند کو یہ پتا ہو یہ سارا کچھ میری بیوی نے میرے لیے کرنا ہے تو وہ بھی محنت کرتا ہے، اور جب اس کو یہ پتا ہو لیا کے میں دینا ویکھنا کسے ہور نے، پیسے میرے لگنے نظارہ کسے، آپ نے دیکھا نہیں موٹر سائیکل پر بیٹھی ہوئی عورتوں کو، موٹر سائیکل پر بیٹھی ہیں، خاوند بیچارے کا منہ تو آگے ہے، اس نے تو آگے ہی دیکھنا، اور یہ پیچھے سے نقاب اٹھا کے میک اپ سے سجا ہوا چہرہ دنیا کو زیارت کرواتی بھی جاتی ہے۔ یہ دیوس اور بغیرت عورت ہے جس کی زینت اللہ نے اس کے خاوند کے لیے بنائی تھی اور یہ لوگوں کو دکھانے کے لیے چلتا ہے۔ آخری بات کہہ کے بات اپنی ختم کرتا ہوں، یاد کر لیجئے، لوگ اس کو ترقی یافتہ چیز مانتے ہیں، لوگ اس کو سٹیٹس کو بلند ہونا سمجھتے ہیں کہ میری بیوی میری بیوی میرے ساتھ بن ٹھن کے بے پردہ ہو کے باہر نکلے، دوستوں میں جائے، ہوٹلنگ کرے، وہ اس کو اپنے لیے روشن خیالی